आज मैं एक ऐसी बात करूंगा कि जिसमें खांसी तो होती है, परंतु खांसते खांसते व्यक्ति के अंदर से, गले में से या अंदर से ब्लीडिंग होने लगती है, रक्तस्राव होने लगता है, खून आने लगता है। जैसे खांसते खांसते बलगम निकली, बलगम में खून निकलना एक बड़ा डरावना ये मंजर हो जाता है। क्या है ये रोग, क्यों होता है, क्या ये किसी बड़े रोग की निशानी है? आपसे जानना चाहेंगे हम। देखिए, गले से खांसी में खून आने के दो कारण होते हैं। अच्छा। या तो गले में सूजन और जख्म है, हम्म। या आपके फेफड़ों में जख्म है। हम्म। खांसने से जब उस पर जोर लगता है तो खून निकलता है। अब इसमें यदि गले में सूजन है और गले में आपको दर्द है तो आप 50 ग्राम अदरक पहले धो लें, फिर उसको कूट करके चटनी जैसी बना लें। अब इसको गाय के घी में या सरसों के तेल में थोड़ा भून लें, फिर नीचे उतार के जब इसका टेम्परेचर इतना रह जाए कि आपके उल्टे हाथ की उंगलियों की चमड़ी बर्दाश्त कर रही है, तो उसको गले के ऊपर जैसे मेहंदी का लेप करते हैं ऐसे लेप करके ऊपर डॉक्टर वाली रुई लगा के खाकी रंग की सेलो टेप से पट्टी कर दें। पट्टी करने के आधे घंटे के बाद आपको गले में जो आपको चुभन हो रही थी, दर्द हो रहा था, वो नहीं महसूस होगा। अब ये पट्टी आपने 8 या 10 घंटे के बाद खोल देनी, दूसरी पट्टी फिर कर देनी। जब आपको खांसी आएगी तो उसमें खून नहीं आता है, बलगम आती है, तो आप समझो कि गले का रोग है। परंतु यदि आपके खांसी में बलगम फिर आ रहा है तो आप समझे गले का नहीं है, ये फेफड़ों का है। तो फिर आप मनक्का ले आए आधा किलो, उसमें से 100 ग्राम मनक्का लेके आधा लीटर पानी में इतना उबालें कि आपके पास 150 ग्राम पानी बचे। अब उस पानी को नीचे उतार करके छान लें। छान के जब उसका टेम्परेचर 15 से 18 डिग्री रह जाए तो उसको पीने में पूरा आधा घंटा लगा दें। अब 3 घंटे बाद फिर दूसरी खुराक कैसे लें, 3 घंटे बाद फिर तीसरी खुराक कैसे लें। अब आपकी खांसी भी कम होगी और खांसी में जो आपको खून आ रहा था वो नहीं आएगा। परंतु ये क्रिया आपने कम से कम 1 हफ्ता लगातार करनी है, तब जाके आपको राहत मिलेगी। क्योंकि फेफड़ों पे यदि बलगम सूख जाए तो जब खांसते हैं झटका लगता है तो जहां बलगम सूखा है वहां पे फेफड़े में जख्म हो जाता है, तो उस जख्म से खून आता है। तो मनक्के का पानी उबाला हुआ जो है उस जख्म को भी साफ करता है और जो वहां पे बलगम सूख गया उसको भी ऐसे साफ करता है जैसे कूड़े करकट के ढेर को माचिस की तिल्ली जला के जगह को साफ कर देती है, ऐसे साफ करता है। मनक्के में और सौंठ में बलगम को काटने का, बुखार को समाप्त करने का और आंतों के इन्फेक्शन का एक किस्म का रामबाण है। अब इस चीज का ध्यान रखना कि स्वस्थ विचार जो बात करता है उस ढंग से यदि आप उपचार कर सके तो बहुत बढ़िया। यदि नहीं कर सकते तो आपको फजूल पैसा खर्च करने की जरूरत नहीं है। तो आप बुधवार छोड़कर गुरुवार से लेकर मंगलवार के बीच में मेरे आश्रम में आइए।
जिस दिन आना उस दिन रात्रि 10 बजे तक खा पी के दातन कूड़ा करके बड़ी इलायची मुंह में रख के चूसते रहें। सुबह जब तक नाड़ी प्रश्न कराए तब तक पानी की बूंद भी मुंह में नहीं जानी चाहिए न कुछ खाना। 9 से 10 के अंदर नामकरण किया जाता है। 10 से 12 नाड़ी परीक्षण होता है। नाड़ी परीक्षण में पैर के तलुए से सिर के बाल तक की MRI, CT स्कैन, एक्सरा, अल्ट्रासाउंड, ECG, सोनोग्राफी सब कुछ 5 सेकंड में हो जाते हैं। उसमें जो भी कमी शरीर के अंदर पाई जाती है सब दवाइयाँ दी जाती हैं। दवाइयाँ खाने की हैं, दवाइयाँ पीने की हैं, मालिश करने के तेल है, आँख में, नाक में, कान में डालने की दवाइयाँ, दांत मंजन है, ये सब जड़ी बूटी होती है। इसमें केमिकल कोई नहीं होता और हर एक रोग को ऐसे समाप्त करती है जैसे जलती अग्नि में पानी डाल के अग्नि शांत होती, ऐसे रोग समाप्त हो जाता है। और मेरे आश्रम की दवाई सारी उम्र नहीं खानी पड़ती। किसी को 15 दिन, किसी को महीना, किसी को 1.5, किसी को 2 महीने, जो ज़्यादा लापरवाह है उसको 3 महीने। जैसे रोग समाप्त होता है दवाइयाँ बंद हो जाती हैं। मुझे 10,000 जड़ी बूटियों की पहचान है जिनसे मैं दवाइयाँ बनाता हूँ। ये दवाइयाँ रजिस्टर्ड है, पेटेंट है, इनका साइड इफेक्ट कोई नहीं है। बिल्कुल। तो दर्शकों